हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा क्यूट सा मेल कैट है। इसका नाम सिम्बा है और आज हम इसको वॉशिंग मशीन के ड्रायर में डालेंगे। चलिए इसको डालते हैं। ये देखिए डल नहीं रहा है, बहुत शरारती है ये। अब हम इसको कवर कर देंगे। अब देखते हैं ये बाहर आता है या नहीं। ये देखो बाहर आ गया। ये देखो ये कूद गया।